एक पेड़ की टहनी पर तोता मजे से बैठा रेड बुल पी रहा था। ठंडी हवा चल तभी नीचे से मुर्गी दौड़ती हुई आई। उसने तोते को देखा और बोली ता उससे पहले ही मुर्गी ने फुर से छलांग लगाई और रेड बुल छीन ली। तोता हैरान परेशान उड़ते उड़ते बोला, अरे मेरी उड़ान तो वापस दे दो। मुर्गी और वो रेड बुल पीकर ऐसे दौड़ने लगी जैसे मैराथन जीतने जा रही हो। तोता ऊपर से देखकर बोला, लगता है आज मुर्गी ही उड़ने वाली है।